work so silently that success makes the noise. वो स्टूडेंट्स जो किसी और स्टूडेंट या क्लासमेट के टॉप करने पर ये सोचते हैं कि उन्होंने सक्सेस रातों रात हासिल की है, या फिर उनकी अच्छी किस्मत की वजह से उन्होंने ये मकाम हासिल किया है, उनका ये सोचना बिल्कुल गलत है। क्योंकि सक्सेस किसी को भी एक झटके में नहीं मिलती, लेकिन लगातार प्रयास करते रहने से एक दिन जरूर मिलती है। सक्सेस उन्हें मिलती है जिनके जीवन का एक लक्ष्य होता है और वो अपने लक्ष्य के प्रति ईमानदार होते हैं और अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए वो लगातार प्रयास करते रहते हैं। इसलिए सभी स्टूडेंट्स को भी अपने जीवन में एक लक्ष्य का निर्धारण करना चाहिए और अपनी पढ़ाई के प्रति गंभीर रहना चाहिए, तभी वो अपने जीवन में सक्सेस हासिल कर सकते हैं। वही कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ परीक्षा के समय में ही पढ़ते हैं और पूरा साल अपने दोस्तों के साथ खेल कूद में अपना समय बर्बाद कर देते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट्स पास तो हो जाते हैं लेकिन कुछ खास सक्सेस हासिल नहीं कर पाते हैं।